इस धरती पे हर एक इंसान का एक नेचर है। क्यों वो नेचर है? क्योंकि वो जिस स्थान पे रहता है, जिन परिस्थितियों में रहता है, उन परिस्थितियों के हिसाब से उसका माइंड डेवलप होता है। वो वही चीज़ें देखता है, वो वही चीज़ें करता है और उसी के हिसाब से वो दुनिया होती है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसके लिए वो लिमिट जगह, लिमिट लोग ही पूरी दुनिया है। ऐसे में वो बाहर का ना देख सकता है, ना बाहर का सोच सकता है, ना बाहर का समझ सकता है, ना बाहर का कुछ वो लाइक एबल टू ग्रो, राइट? तो limited mind has biggest problem in the world. If you think